आज हम बिरयानी बना रहे हैं फ्रेंड। आज चिकन बिरयानी मैंने बनाया है अभी। इसको दम में बिठा रहे हैं। रायता और चिकन का झोल, ये हम आज बिरयानी के साथ सर्व करेंगे। चिकन बिरयानी देकर रायता अभी मैंने बनाया। ये चिकन कषा, ये अभी ये दम बन रहा है। बनने के बाद आपको दिखा